आम तौर पर जब हम किसी बहुत पैसे वाले शख्स को देखते हैं या किसी के आलीशान बंगले और चमचमाती गाड़ी को देखकर आहें भरते हैं तो पहला ख्याल हमारे मन में यही आता है कि वाह क्या किस्मत है। आज हम आपकी मुलाकात करा रहे हैं देश की जानी मानी इन्वर्टर कंपनी सुकैम के मालिक श्री कुंवर सचदेव। Today we are meeting a pioneer of India's power backup industry. He's someone who began his journey by selling pens and then took a rather different entrepreneurial route. Today he's hailed as the Inverter Man of India, and in less than two decades, his company Su-Kam has transformed the power backup situation in India. Take a look. Su-Kam is one of India's largest power solution providers with a range of power backup products that are not only energy efficient but also reduces the user's carbon footprint. Namaskar. खास मुलाकात में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हमारे खास मेहमान हैं Su-Kam Power Systems Limited के चेयरमैन और एमडी कुंवर सचदेव। आपका बहुत बहुत स्वागत जी। थैंक यू। Now today on the show, I've got a very interesting entrepreneur. He kisses the ground literally that he walks on. He's that humble. He started off his career at the age of 15 by selling pens and installing cable connections. From then to now, he has redefined the inverter industry through his company called Su-Kam that generates over 1,000 crore rupees in revenue. It's a pleasure to get to know this entrepreneur better. Somebody drives you. Somebody tells you what to do, what not to do. And you keep doing all your life. You cannot be an entrepreneur. लाखों सपना ऐसे मिस्टर कुंवर सचदेव ने 25 साल पहले अपना कंपनी शुरू किया और आज 25 साल के बाद हर इंडियन घरों में रोशनी देते हैं। कामयाबी से ज्यादा निराशा का साथ मिला लेकिन हर बार वो उठे और साबित किया कि सपने सिर्फ देखने के लिए नहीं पूरे करने के लिए भी होते हैं। आइए सचदेव साहब आइए, स्वागत है। थैंक यू। आपकी लाइफ का स्केच एक ऑडियो विजुअल के माध्यम से हमारी टीम ने तैयार किया है, आइए देखते हैं। दिल्ली के मध्यम वर्गीय परिवार में जन्मे कुंवर सचदेव के जीवन का सफर आसान नहीं रहा। आपने 10वीं क्लास से ही भाई के पेन डिस्ट्रीब्यूशन के काम में हाथ बटाना शुरू किया। कॉलेज पहुंचने तक आपने मन बना लिया कि एक दिन आप अपना पेन बनाएंगे। ब्रांड का नाम भी सोच लिया गया Su-Kam। आपकी नजर बदलते वक्त पर थी। बाजार में अच्छे इन्वर्टर की जरूरत को आपने पहचाना और महज 10,000 रुपए की पूंजी से Su-Kam भारत की अकेली और विश्व की दूसरी ऐसी कंपनी है जिसके पास 100 किलोवाट का इन्वर्टर बनाने की तकनीक है। Su-Kam इन्वर्टर का कारोबार 90 से ज्यादा देशों में फैला हुआ है। Su-Kam आपके नेतृत्व में सोलर पावर एनर्जी के क्षेत्र में विस्तार करने जा रहा है। I think challenges are very important for anybody to achieve anything in life. So कुछ लोगों को natural challenge मिलते हैं life में और कुछ लोगों को अपने challenge बनाने पड़ते हैं। It's very important what reputation you create within the organization and outside the organization. And एक बार reputation बन जाए ना तो उसको change करने में बहुत जिंदगी निकल जाती है। Somebody is installing our inverters in their homes or UPSs. The power supply we give it from our inverters is much better than the electricity board. Online UPSs are used in various applications, which is a critical, mission critical application, like in your studios, in medical equipments, hospitals area. Supposedly you buy right now 100 kilowatt, and then you want to make it 150 kilowatt, so you have to just add on 50 kVA module. So this is a modular part. So in case things goes wrong, you just take out the module and replace it with the new one. So it's so easy while working, while in the system, when system is running, you can replace these units without any interruption. तो लगता है कि एक जो रिस्क लेने का जो एक जज्बा होता है, एक रिस्क लेने की जो एक कुव्वत होती है, वो बहुत ज्यादा जरूरी होती है और वो हर किसी में नहीं होती है और वो एंटरप्रेन्योर बनने के लिए सबसे ज्यादा जरूरी होती है, जो कि किसी भी मुझे लगता है कि बिजनेस स्कूल में सिखाई नहीं जाती। मुझे तो कोई चीज आज भी रिस्क नहीं लगती, कल भी रिस्क नहीं लगता था। सो आई थिंक दिस इज अ वे ऑफ लाइफ। लेट मी गेट योर ओन एग्जांपल। हैव यू बीन एन एंटिटी व्हिच अडॉप्टेड टेक्नोलॉजी वेरी अर्ली ऑन और डिड यू लर्न इट द हार्ड वे? आई लर्न द हार्ड वे। आई वाज ऑलवेज टेलिंग पीपल यार ये लोग कर सकते हैं, हम क्यों नहीं कर सकते। और वो थॉट ऑटोमेशन में धीरे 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 खड़ा होता गया एंड लोगों को भी नहीं पता लगा कब वो थॉट खड़ा हो गया। तो सर ये Su-Kam सोलर पावर में कब चला गया? इंडिया में सोलर वाज ऑलवेज ऑन द बैक बर्नर।
सो अफ्रीका में सोलर लोगों ने पहले अडॉप्ट किया, तो अफ्रीका में लोग हमसे इन्वर्टर मांगते थे सोलर के लिए, तो हम अफ्रीका में बहुत सालों से इन्वर्टर बेच रहे थे सोलर के, क्योंकि इंडिया की रिक्वायरमेंट थोड़ी सी कॉस्ट इज अ वेरी इंपॉर्टेंट पैरामीटर, तो हम कॉस्ट पे काम कर रहे हैं। क्या रिस्पॉन्स था तब लोगों का, क्योंकि शुरुआती दौर था, कितनी मुश्किलें आई इन सभी प्रोडक्ट्स को देने में? पहले तो मार्केट करने से पहले जो प्रोडक्ट की रिलायबिलिटी टेस्ट करने में ही बड़ी प्रॉब्लम्स आई, क्योंकि उस समय उस टेक्नोलॉजी में जब हम मैन्युफैक्चरिंग में हमारे पास कोई ऐसे रिसोर्सेज नहीं थे, कोई बनाने के लिए बहुत ज़्यादा एक्सपर्टाइज नहीं था, इंजीनियर नहीं थे। Was believed in changing the market before it changed you, given all new dimension to the electricity backup in India. I'm talking about the managing director of Su-Kam, Kunwer Sachdev. Welcome to the show, sir. Thank you. Tell us, how important is R&D in your company and business? I think, you know, we are right now the world's largest inverter player, and we export to 70 countries. And it's very important for us to have an R&D, because if this R&D was not there, we wouldn't be exporting, we wouldn't be, you know, number one player. 24 crore household in Hindustan mein hai, aur 24 crore aapka mere khayal mein jo hai wo market hai. और अभी 2 करोड़ आप बता रहे हैं कि वहाँ तक पहुँचा है। तो मैं बोलना चाहूँगा कि अगर आपने बात की है नेचुरल गैस की, तो नेचुरल गैस पे बिजली प्रोड्यूस हो रही है नेचुरल गैस से, फ्यूल सेल से, एंड वी आर द मैन्युफैक्चरर फॉर फ्यूल सेल इन्वर्टर्स, वी आर एक्सपोर्टिंग टू यूएस राइट नाउ। सो ऐसा कुछ नहीं है, आप देखिए इंडस्ट्री जैसे सोलर है, सोलर इज गोइंग टू बी अ बिग बिग बिजनेस। इस साल हमने सुना है कि इकोनॉमी में स्लो डाउन है, बड़ी बड़ी कंपनियां रो रही हैं, एंटरप्रेन्योर्स हालांकि नए बिजनेस शुरू करने के लिए सामने आए हैं, लेकिन वाकई में उनके लिए भी का माहौल उतना खराब है जितने इन बड़ी कंपनियों के लिए। आपकी क्या राय होगी मिस्टर सचदेव, क्योंकि आप एक एग्जिस्टिंग बिजनेस चला रहे हैं और आपने भी एक स्टार्टअप स्टेज से अपने बिजनेस को काफी ग्रो किया है। बेसिकली हमने बड़े तरह के सिस्टम डेवलप करे, अभी हमने जैसे ब्रेनी एक सिस्टम डेवलप करा है, जिसमें हमने कहा कि जैसे लोग अपने घर में इन्वर्टर तो लगा ही रहे हैं, तो इन्वर्टर के साथ एक छोटा सा पैनल लगा लें, जिससे जो चार्जिंग के लिए आपको चाहिए वो आप पीछे से नहीं लेंगे। मैं इतना कहूंगा, बाकी सवाल कहाँ से आएंगे, वो सवाल यहाँ से तीर आने वाला है। इसके पहले मैं कह दूंगा, अद्भुत हो, बहुत अच्छी बात ये लगी कि वो जो पाने की खुशी, वो जो चेहरे पे बहुत जेन्युइन दिखाई दी, वो बाकी टेक्निकल सवाल अब यहाँ से जो स्वयं सुखा है। ईशान, जितनी भी जगह तुम गए ना, बहुत ओवर कॉन्फिडेंट हो, मतलब उससे कुछ अपने प्रोडक्ट के बारे में नहीं बात करी तुमने, उसको बताया हाँ जी ऐसा होना चाहिए, उससे पूछा, मतलब आपने उसको पूछा भी क्या चल रहा है, कैसे चल रहा है। यू आर नॉट एक्टेड एज ए सेल्समैन हियर। अच्छे दिन के साथ हमेशा बुरे दिन आते हैं, एंड दैट इज द चैलेंज, एंड एंटरप्रेन्योरशिप तो नाम ही इस चीज का है। मेरी वाइफ को था कि भाई घर बनाना है, घर बनाना है, और मेरे को भी था कि घर बनाना है, लेकिन मैंने उस समय एक स्पेक्ट्रम एनालाइजर खरीदा जो मेरे लिए टेक्निकली बहुत जरूरी था, एंड इट वॉज अराउंड 20 लाख एट दैट टाइम, एंड दैट टाइम 20 लाख मीन्स आई कुड बॉट अ यू नो अ कोठी एट दैट टाइम। I never knew that, you know, my idea is going to bring a change. I never worked because I thought that I'll bring a change. I was just working on my ideas and this thing happened. मुझे लगता है कि जो जिंदगी में लगन है वो बड़ी इंपॉर्टेंट है, एंड मैं शुरू से सोचता था मैं कुछ बनूंगा, लाइक क्या बनूंगा मुझे नहीं मालूम था, लेकिन वो ख्याल रहा हमेशा कि मैं कुछ बनूंगा, और वो ख्याल आज भी ऐसे ही है, मुझे लगता है मुझे कुछ बनना है। In India, we have lot of roof space available. So if we convert that roof space into solar and we start exporting our solar energy to the grid, it will be a great help for the country and for us also. So future of the solar energy lies in replacing all the fossil fuels available in this world right now. I'll not be surprised if everything is running on the solar, because this is one energy which is available all the time.